कहानी। गर्भ पर बसे रिश्ते। एक पुराना गांव था, पेड़ों, तालाबों और मिट्टी की खुशबू से भरा। वहीं एक टूटी फूटी झोंपड़ी में रहते थे बप्पा, उम्र 70 के पार, मगर दिल अब भी बच्चों जैसा। उनकी जिंदगी में दो अनोखे दोस्त थे। दोहिना, एक छोटी सी चिड़िया जो उनके गर्भ छप्पर पर घोंसला बनाए रहती, और कोटा, एक चालाक मगर नेक दिल कौवा। दोहिना रोज सुबह सूरज उगने से पहले बप्पा के कानों में चहकती, चहचहाए पंखों से जागे दिन का सार। दोहिना ने दी सवेरा जैसे जीवन उपहार। बप्पा हंसते, आ गई मेरी बिटिया। फिर आंगन में बिखेरे चावल के दाने। कोटा भी पेड़ से काम करता उतर आता। वो दोनों दानों को बंट बांट कर खाते। कोई होड़ नहीं, कोई लालच नहीं। जिन्हें बांटना आता है वो भूखा कभी न जाए। कौवा और चिड़िया से इंसान ये सीख पाए। गांव के लोग कहते, बप्पा पगला गए हैं, पंछियों से बात करते हैं। मगर बप्पा जानते थे ये दोनों उनकी तन्हाई के राही हैं। एक दिन बप्पा बीमार पड़ गए। बरसात के दिन थे, गर्भ से पानी टपकता, बदन में कंप कंपी। दोहिना घोंसले से बाहर निकली, कोटा उड़ता हुआ आया। दोनों ने बप्पा की खाट के पास बैठकर चुपचाप पहरा दिया। दोहिना ने अपने पंखों से बप्पा के माथे पर हवा की। कोटा गया और गांव के मंदिर से जल लाकर अपनी चोंच में रखा। किसी ने देखा नहीं, मगर उस दिन रिश्तों की एक नई परिभाषा लिखी गई। पंखों में परवाह हो तो रिश्ते उड़ जाते नहीं, दर्द बांटने वाले, बोलों से जरूरतमंद नहीं। 3 दिन बप्पा नहीं उठे, मगर चौथे दिन दोहिना की चहचहाट फिर गूंजी। बप्पा की आंख खुली। तू फिर आई मेरी बिटिया? बप्पा बोले। दोहिना बोली नहीं, मगर उसकी आंखें सब कह गईं। कोटा ने अपनी चोंच में रखी तुलसी की पत्ती बप्पा के हाथ में दी। बप्पा ने माथे पर लगाई और बोले, ना बेटा, ना बेटी, ना कोई अपना पास। इन पंखों में बसता है मेरा सारा एहसास। गांव वालों की आंखें खुलने लगीं। अब हर दिन कोई न कोई चावल डाल देता आंगन में, कोई पानी रख देता। बप्पा की झोंपड़ी एक घर बन गई जहां इंसान और परिंदे बराबर थे। एक बार गांव में सूखा पड़ा, न तालाब में पानी, न खेतों में अन्न। बप्पा के पास कुछ बचा नहीं, मगर कोटा उड़कर दूर शहर से रोटी के टुकड़े लाता। दोहिना पेड़ पेड़ से बेर चुनकर लाती। तीनों बैठकर बांटकर खाते। मुफलिसी में जो बांटे वो रिश्ता असली हो, ना नाम का हो, ना खून का, बस दिल से जुड़ा हो। फिर आया एक तूफानी दिन, तेज आंधी, काले बादल, और बप्पा की झोंपड़ी उड़ने को तैयार। दोहिना का घोंसला टूटकर जमीन पर गिरा। दोहिना बुरी तरह घायल हो गई। बप्पा ने उसे हाथों में उठाया, छाती से लगाया। कोटा पेड़ से चिल्लाता रहा। बप्पा ने अपने कंबल में दोहिना को लपेटा, आग जलाई। पूरा शरीर भीगा हुआ था, मगर दोहिना को बचाना था। सुबह सूरज निकला, मगर दोहिना की आंखें बंद थीं। बप्पा फूट फूट कर रोए। पंखों से क्या हुआ? वो दिल से मेरी बेटी थी, उसकी हर चहचहाहट में मेरी रूह समेटी थी। कोटा चुप था। बप्पा ने उसे गले लगाया। अब तू ही है मेरा बेटा, चल, दोहिना का एक मंदिर बनाएंगे। गर्भ के कोने में एक छोटा सा मंदिर बना, मिट्टी से, चावल से और प्यार से। वहां रोज फूल चढ़ाए जाते। वक्त बीता। बप्पा बूढ़े और कमजोर हो गए। एक दिन सुबह नहीं हुई। कोटा चुपचाप उनकी छाती पर बैठा था। चिड़ियों की भीड़ आंगन में थी। सबने बप्पा को अंतिम विदाई दी। पंछियों ने अश्क बहाए, कोयल ने शोक गाया। एक इंसान जिसने परिंदों को दिल में बसाया। अब गांव वाले बप्पा के घर को हमदर्दी की झोंपड़ी कहते हैं। वहां हर सुबह चावल डाले जाते हैं, और दोहिना की संतानें गर्भ पर चहचहाती हैं। रिश्ते ना खून से बनते हैं, ना नाम से। कुछ रिश्ते बनते हैं बस दर्द बांट लेने से।